हेलो एवरीवन, कैसा है आप लोग। तो देखिए, ड्यूरिंग व्हाट इज ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज। तो ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज क्या है, व्हाई इट हैज फेल्ड टू बिकम अ रियलिटी। ड्यूरिंग हर इनॉग्रल एड्रेस एट द सुप्रीम कोर्ट्स कॉन्स्टिट्यूशन डे सेलिब्रेशन, प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू कॉल फॉर ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज टू रिक्रूट जजेस। शी सेड इट वुड हेल्प मेक द जुडिशरी डाइवर्स बाई इंक्रीजिंग रिप्रेजेंटेशन फ्रॉम मार्जिनलाइज सोशल ग्रुप्स। वाई इज द ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस, और ये है क्या, वॉट इज द ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस। आर्टिकल 312 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन प्रोवाइड्स फॉर द इस्टेब्लिशमेंट ऑफ ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज AIJS अलॉन्ग द लाइन्स ऑफ सेंट्रल सिविल सर्विसेज। हाउ एवर, आर्टिकल 312 क्लॉज 2 स्टेट्स दैट द AJIS ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज कैन नॉट include any post inferior to the district judge. As defined in the Article 236, a district judge can include a city civil court judge, additional district court, joint district judge, assistant district judge, chief judge of small cause court, chief presidency magistrate, additional chief presidency magistrate, session judge, additional session judge and assistant session judge. So इसमें high court के जज, सुप्रीम कोर्ट के जज जज और आपके चीफ जस्टिस, ये नहीं है। एसेंशियली द AIJS सीक्स टू सेंट्रलाइज द रिक्रूटमेंट ऑफ जजेस एट द लेवल ऑफ एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जजेस एंड डिस्ट्रिक्ट जजेस फॉर ऑल स्टेट्स। जस्ट एज अ यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन UPSC कंडक्ट अ सेंट्रल रिक्रूटमेंट प्रोसेस एंड असाइन सक्सेसफुल कैंडिडेट्स टू कैडर, रिक्रूटमेंट ऑफ जजेस टू द लोअर जुडिशरी हैज बीन प्रपोज टू बी सेंट्रलाइज्ड, फॉलोइंग विच दे विल बी असाइन टू स्टेट्स। What is the current selection system? Article 233, Article 234 of the Constitution deal with the appointment of district judges and place it under domain of the state. So district judges यहाँ पे, state यहाँ पे domain में है। The selection process is conducted by the State Public Service Commission and concerned High Court. Since High Courts exercise jurisdiction over the subordinate judiciary in the state, panel of High Court judges interview candidates after the exam and select them for the appointment. All judges of the lower judiciary up to the level of district level are selected through the provisional civil services judicial exam. PCSJ is commonly referred to as a judicial service exam. Why has the AIJS been proposed? All India Judicial Services इसको क्यों प्रपोज किया गया, पहले से सिस्टम तो बना हुआ है। आप देखो, द आइडिया ऑफ अ सेंट्रलाइज्ड जुडिशियल सर्विसेज वॉज फर्स्ट डिलिब्रेटेड इन अ लॉ कमीशन 1958 रिपोर्ट। तो ये 1958 की रिपोर्ट से आया है। ऑन रिफॉर्म ऑफ जुडिशियल एडमिनिस्ट्रेशन, इट वॉज टू इंश्योर एफिशियंट सबॉर्डिनेट जुडिशरी टू एड्रेस स्ट्रक्चरल इशूज सच एज वेरिंग पे एंड रेन्यूमरेशन अक्रॉस स्टेट, फाइलिंग वैकेंसीज फास्टर एंड इंश्योरिंग स्टैंडर्ड ट्रेनिंग नेशन वाइड। स्टैचुटरी और कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी सच एज UPSC टू कंडक्ट स्टैंडर्ड सेंट्रलाइज एग्जाम टू रिक्रूट ट्रेन जजेस वॉज डिस्कस्ड। द आइडिया वॉज प्रपोज अगेन इन द लॉ कमीशन रिपोर्ट ऑफ 1978 विच डिस्कस डिले ऑफ केस इन द लोअर कोर्ट्स। इन 2006 द पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमिटी ऑन द पर्सनल पब्लिक ग्रीवियंस लॉ एंड जस्टिस ऑफ 15th रिपोर्ट्स supported the idea of pan Indian judicial services and also prepared a draft bill. What has the Supreme Court said? तो इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट का क्या मानना है? In 1992, the Supreme Court in All India Judges Association 1 versus Union of India directed the center to set up AIJS. However, in 1993, review of the judgment, the court left the center at liberty to take initiative on the issue. In 2017, the Supreme Court took suo motu cognizance of the issue of appointment of district judges and mooted a central selection mechanism. Senior advocate Arvind Dutton, who was the amicus curiae in the matter, circulated a concept note to all states that recommended conducting a common examination instead of separate state exam. Based on the merit list, high courts would then hold interview and appoint judges. Datter submitted that this would not change the constitutional framework to take away power of states or high court. तो high court से power तो नहीं जा रहा है, अभी भी वही लोग interview लेंगे। आप देखिए,
Why hasn't this been implemented yet? क्या कारण था कि अभी तक नहीं हुआ? The center took various steps towards the constitution of the AIGS, such as coming up with comprehensive proposal, which was approved by the committee of secretary on November 2012. In April 2013, this proposal was included as an agenda item in the conference of chief minister and chief justice of the high court. However, it was agreed upon the issue needs further deliberation subsequently in the view of state government and high courts were sought on the proposal, but no consensus can be reached. 2 years later, the creation of AIGS and the review of the selection process of judges and judicial officers at all level were included in the agenda for the Chief Justice Conference, but ultimately it was decided that the high courts would evolve appropriate methods within the existing system to fill the post. In January 2017, aspects of AISJ like eligibility, age, selection criteria, qualifications and reservations were discussed in meeting chaired by Law Minister and the participants from the Attorney General and Solicitor General. However, the proposal failed to reach the stage of implementation. In March, former Union Law Minister Kiran Riju told Lok Sabha that owing to diverging opinions amongst the major stakeholders, there is no consensus on the proposal right now. काफ़ी बड़ा आर्टिकल था, काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल था. देखिए इंपॉर्टेंट क्यों था. अब हमें एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या क्या चीज़ें याद रखनी है. सबसे पहले हमें याद रखनी है ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज, ठीक है, टू रिक्रूट जजेस. तो ये चीज़ तो था जजेस को रिक्रूट करने के लिए. क्यों जुडिशरी देखिए ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज जुडिशियल डाइवर्सिटी इंक्रीज करने के लिए जजेस रिक्रूटमेंट के लिए, ठीक है. अब आप देखिए आर्टिकल 312 हमारे लिए इम्पोर्टेंट है, आर्टिकल 236 इम्पोर्टेंट है. डिस्ट्रिक्ट जज कैन बी इतना डिस्ट्रिक्ट जज नो नॉट इन्फीरियर टू डिस्ट्रिक्ट जज, ये है आपका आर्टिकल 312 क्लास 2. तो ये तो इम्पोर्टेंट हो गया हमारे लिए. ये पोजीशंस कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट जज में वो दिया है. बात हो रही थी यूपीएससी करवाएगा, ठीक है. करंट सिलेक्शन कैसे होता है, आर्टिकल इससे होता है. इसमें पहले एग्ज़ाम होता है आपका पीएसजे का, और उसके बाद आपका जो हाई कोर्ट्स होते हैं उसमें वो आपके कंसर्न हाई कोर्ट्स वाले जो होते हैं इंटरव्यू लेते हैं. तो आर्टिकल आप देखते जाइए, आर्टिकल 312 इम्पोर्टेंट हो गया, आर्टिकल 236 इम्पोर्टेंट हो गया, आर्टिकल 233 इम्पोर्टेंट हो गया, आर्टिकल 234 इम्पोर्टेंट हो गया. ये करंट वाला है, ये आपका ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज वाला है, ठीक है. कब प्रपोज हुआ था, लॉ कमीशन के 58 के रिपोर्ट में भी हुआ था और लॉ कमीशन के 78 के रिपोर्ट में भी डिस्कस हुआ है, ठीक है. पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी भी बनाई गई थी इसके ऊपर, जो 15 रिपोर्ट दी और बोली ऐसा होना चाहिए. तो तीन बार तो ये डिस्कस हो चुका है ऑलरेडी, ये हमने देख लिया. सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला इस केस में, सुप्रीम कोर्ट ने बोला है, रिव्यू किया है, फिर यही सब चल रहा है, स्यू मोटो कॉग्निशंस, ये ऊपर नीचे इशू चल रहा है. इम्प्लीमेंट क्यों नहीं हुआ भाई, ये सब लोग सारे स्टेक होल्डर्स मान नहीं रहते, इसलिए इम्प्लीमेंट नहीं हुआ है अभी तक. यहाँ पर जैसे हमने देखा कंसेंसस नहीं आया है अभी तक, यहीं पर हमने कहीं पर देखा है कंसेंसस नहीं आया है. तो बस इतना ध्यान रखना है AIGS क्या है, और ये सारे आर्टिकल्स हमारे लिए इम्पोर्टेंट है. और इसी के साथ सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट के जो जज है उनको आपको अपॉइंटमेंट कैसे मिलता है, क्या पावर्स है, कौन इनको हटा सकता है, टेन्योर क्या है और एलिजिबिलिटी क्या है, ये सारी चीज़ें हमें पता होनी चाहिए, बहुत बेसिक है.